हेलो फ्रेंड आसी फ्रीयर मु आपन सहित कथा भी बहुत सारा लोकं क्वेश्चन मो पाखक आसुसरा क्वेश्चन थिला कि अलग अलग नंबर रे अलग अलग रिंगटोन केमी से लगेबी बहुत सिंपल किंतु जो लोक मान जଣା नहीं फ्री को शेष पर्यंत देखी और जो मैंने जानी से मैंने मध्य फ्री को देखी गोटे छोट टिप्स आपन को बसैबी कारण बहुत सारा लोक कहबार थिला कि कंटेस्ट नंबर ओपन तो करुँच किंतु सेठी रिंगटोन लगे ऑप्शन आसुनी जदि आप जानापी चाहूँ निहाती फ्री को शेष पर्यंत देखूँ वीडियो स्टार्ट करवा आगर गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टीपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलेंगे ना। आसत फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरे फोन रे डायलर ओपन करी व्यू कॉन्टेक्ट्स रे क्लिक करके कॉन्टेक्ट लिस्ट ओपन करी जो कॉन्टेक्ट नंबर रे आप अलग रिंगटोन लगे चाहूँगी से ही कॉन्टेक्ट नंबर ये सर्च करने कॉन्टेक्ट नंबर ओपन करी ये तले देखिए ऑप्शन अच्छी कॉन्टेक्ट रिंगटोन सिलेक्ट करेंगे सिलेक्ट कलापर सेटिंग रे क्लिक करी तापर ये आप जो रिंगटोन लगे चाहूँगी से ही रिंगटोन ये सिलेक्ट करेंगे कि फ्रेंड गोटे कथा मन रखिए कॉन्टेक्ट नंबर फोन मेमोरी रे सेव थिबा दरकार जदि सिम मेमोरी रे सेव थिबा ताले आपण कस्टमाइज करि परिबेनी ये कथा मन रखिए जे फोन मेमोरी रे जदि नंबर सेव थिबा ताले आपण कस्टमाइज रिंगटोन लगे पारिबे सेट करि पारिबे जदि सिम मेमोरी रे अछि ताले आपण कस्टमाइज करि परिबेनी। ठीक अच्छे इफेन जदि गूगल रे सेव अच्छी तो मु ट्राए करानी फोटो आपड़ चेंज करें फोटो सेट करें तेमी से आप अलग अलग नंबर अलग अलग रिंगटोन सेट करेंगे जदि आपको फ्री भल है फ्री किसी भी जाना मिलला यहाँ से फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।